बारिश के मौसम में मैं घर से निकल आया और बोतल भी साथ उठा लाया हूँ। बारिश के मौसम में मैं बोतल साथ उठा लाया हूँ। जनाब आला, ये फैसलाबाद में माशाल्लाह बहुत अच्छी बारिश हो रही है। आपको अपडेट दे रहा हूँ फैसलाबाद से। आई एम लाइव टू फैसलाबाद पाकिस्तान। प्लीज़ आई रिक्वेस्ट फॉर यू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड बेल आइकन ऑल पर क्लिक करें। तो दोस्तों, आई एम लाइव इन फैसलाबाद। यूं न देखा करो, नज़र लग जाएगी।